हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज मेरे पास एक ईसीएम आया हुआ है। मैं काम कर रहा था, वो ईसीएम पे जो है ना इंजेक्टर में करंट नहीं आ। ये देखो एमई 17.9.11, ठीक है। तो मैं इसको चेक किया हूँ मदरबोर्ड को, तो ये चिप का प्रॉब्लम है। ये चिप में से जो है 2 सिलेंडर को करंट जा रहा है, 2 को नहीं जा रहा है, 3 और 40049 आईसी है, ठीक है। तो मेरे पास एक आईसी है, ये आईसी नंबर है 48015 सेम रहेगा। ये भी ये हम डालकर चेक कर लेंगे। अभी नया है, अभी तक इसका नया है, जब मेरे पास पड़ा हुआ था अभी मैं चेक किया तो आईसी में ये बॉक्स में मिल गया मुझे। एक नया आईसी है, तो देखते हैं उसको डालकर फिर क्या इशू आता है। बाकी सब अच्छा है। एलपीजी में भी मिस कर रही है, इसमें भी मिस कर रही है। तो मैंने इसको चेक किया तो 2 इंजेक्टर फॉल्ट कोड भी जो है 2 इंजेक्टर बन रहा है इसका, 3 और 4th हुंडई की गाड़ी है, ठीक है। चेक करते हैं डालकर क्या होता है अभी। इसको अच्छा से साफ कर लेना है। पीछे से हिट मार सकते हैं, पीछे से मारने से फिर ये ऐसी बैठ जाएगी, तो इधर से कर सकते हैं। देखते हैं अभी नेक्स्ट क्या है। इसको जो है अपन पेस्ट लगा लेंगे थोड़ा। बड़ा आयरन लेंगे, अब इसको ये करेंगे। इस पर ऑलरेडी कम लेड रहता है इसमें। ये थोड़ा लेड अपन लगा दिए तो पूरा लेड मिल जाता है इसके अंदर। गरम में ठंडा कर लेंगे।
कि लेग्स अगर बेंड है, कहीं झुका हुआ है, तो हम ब्लेड से सीधा कर लेंगे, क्योंकि आपस में चिपकना नहीं चाहिए। सब बराबर है तो हम एकदम एग्जैक्टली इसको बिठा देंगे। पेट्रोल ले लो थोड़ा। इसका नंबर अच्छे से दिखना चाहिए। मैं तो ऐसे ही बिठाता हूँ, हर आदमी की अलग अलग तरीक़ा है बिठाने का, मेरा तो ऐसा ही है भाई। सबका अलग अलग तरीक़ा है, सब अपने अपने तरीक़े से बिठाते हैं। ठीक है, इसको तो ऊपर लगा दिया एग्जैक्टली। एक हाथ से पकड़ लो, पकड़ लो, ये पकड़ो। एक साइड से ट्यूजर से हम इसको टच करेंगे। ये ऐसे स्लोली स्लोली बैठ जाएगा। ब्लोर हटा देंगे थोड़ी देर के लिए। इसको पकड़ेंगे, फिर पंप करेंगे। जहाँ कहीं भी अगर लेग मिक्स होता है तो उसको पतले सोल्डरिंग आयरन से, जो स्लिम रहता है, उससे लेग को सोल्डरिंग कर लेंगे। ठंडा भी हो जाएगा और चिपक भी जाएगा। ठीक है, ये तो परफेक्ट हो गया ऐसा लग रहा है। फिर भी हम अगर डॉट है तो एक पिन से एक पिन ले लेंगे। पिन लेके कहाँ पर है? ये पिन है अपने पास। इसको थोड़ा शार्प कर लेंगे। एक काम करते हैं, कैमरा लगाते हैं। ये कैमरा बताओ, इसको कैमरा लगा के चेक करते हैं। कैमरा लगाते हैं।
इसके लेग्स अगर जो मिस हो जाते हैं पतली सोल्डिंग आयरन से सोल्डिंग कर लेंगे। बहुत आसान होता है कैमरे में देख कर करना, कहाँ जॉइंट हो रहा है कहाँ नहीं हो रहा है पूरा पता चल जाता है। ठीक है, ये सोल्डिंग आयरन है पतला वाला हमारे पास। ज़्यादा हीट इसलिए नहीं मारा कि ये जो है 4 लेयर का ही बोर्ड है, पतला है, कि ज़्यादा नीचे से हीट मारेंगे तो जल जाएगा, इसलिए ये थोड़ा सोल्डिंग बाद में कर ले सकते, इसलिए नहीं मारा। एकदम परफेक्ट बैठेगा। कैमरा रखने से काम आसान होता है। ट्रेनिंग के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं, चिप लेवल ट्रेनिंग देंगे हम यहाँ पर हैदराबाद में, बेगमपेट हैदराबाद प्रकाश नगर। कोई भी आना चाह रहा है तो आकर ट्रेनिंग ले सकता है। ऑलरेडी बच्चे आए हुए हैं, महाराष्ट्र से आए हुए हैं, आंध्रा से आए हुए हैं, ट्रेनिंग भी चालू है। ये देखिए परफेक्ट बैठा एकदम, यहाँ से भी एकदम एग्जैक्टली बैठा है, लेकिन फिर भी इसको अच्छी तरीके से हम चेक कर लेंगे। हिला नहीं है, इधर उधर परफेक्ट है। ये प्रैक्टिकल काम ज़रूरी है। अगर जब तक आप काम नहीं करेंगे, जब तक हाथ साफ नहीं होता, डर अपने आप में निकालना पड़ेगा काम करने के लिए। जब तक डर नहीं निकलेगा आप काम नहीं कर सकते। परफेक्ट होने के लिए थोड़ा प्रैक्टिस ज़रूरी है। जब तक प्रैक्टिस नहीं करेंगे आप परफेक्ट नहीं हो सकते। क्रिकेटर भी क्रिकेट खेलने के लिए रोज़ प्रैक्टिस करता है, इसका भी काम वैसा ही है। आप थोड़े दिन छोड़ दोगे तो फिर आपको फिर लगेगा कि यार ये करना है। तो प्रैक्टिस ज़रूरी है हर किसी को। कितना भी एक्सपीरियंस लो, रोज़ काम करना ज़रूरी है। थोड़े दिन छोड़ देंगे काम, फिर काम करेंगे तो फिर उसको थोड़ा स्ट्रगलिंग होगा। प्रैक्टिस ज़रूरी होता है, हर चीज़ के लिए प्रैक्टिस कंपलसरी है। एकदम परफेक्ट बैठा है, लेकिन फिर भी उसको सोल्डिंग कर ले रहे हैं। जी, इसको थोड़ा पेस्ट लगाएंगे यहाँ पर, बाद में क्लीन कर लेंगे, नो प्रॉब्लम। पेस्ट लगाने से जल्दी चिपक जाता है।
इसके बाद में पिन से चेक कर लेंगे। ठीक है, बाद में कंटिन्यू करेंगे। हाँ, तो अपना एसी एकदम परफेक्ट बैठ गया है। ये कैमरे में है, जूमिंग। हाँ, इसको हम इससे क्लीन कर लेंगे। एकदम परफेक्ट बैठ गया है पूरा। एसी नंबर है 48015। ठीक है, ये यहाँ के जो कैपेसिटर उखड़े हैं, जो भी कंपोनेंट उखड़े हैं, हम लगा लेंगे फिर से। एकदम एग्जैक्टली बैठा है। चेक कर लिया हमने पिन से इसके पूरे। यहाँ से ये निकाल लेंगे। एक्चुअली ऐसा बढ़ेगा। कैपेसिटर उखड़ गए हैं जब हीट मारते, जब निकालते ना, जब कैपेसिटर निकल गए थे इसके। बहुत आसान है वो बिठाना, उसका कोई टेंशन नहीं है। ये किधर साइड भी बिठाओ, कोई टेंशन नहीं है। एसएमडी नॉन पोलर कैपेसिटर है। इसका प्लस माइनस कुछ नहीं रहता। ठीक है, थोड़ा लेड लगा के इसको लगा देंगे, टेंशन नहीं। ठीक है, भरपूर लगा दिया तो कोई टेंशन नहीं कोई। ठीक है,
सेकंड। बाकी तो सब ठीक है। थोड़ा सा हीट लगा देंगे। जो हमने पेट्रोल डाला था वो पूरा सूख जाएगा। तो हीट कम लगाएंगे, एयर ज़्यादा लगाएंगे। सूख गया। चलो ठीक है, इसको चेक कर। फाइनली हम लगा दिया एसी इसके ऊपर, परफेक्ट बैठ गई है। ठीक है, 48015। ठीक है, इसको मशीन पे लगा दिया है और चाबी भी लगा दिया, स्मार्ट लॉक भी लगा दिया। ये इग्निशन ऑन करूँगा, इग्निशन ऑन, चेक लाइट आ गई, की का लाइट आ गया। ठीक है, ये स्टार्ट मारूँगा, ये गाड़ी अपनी स्टार्ट हो गई 4 इंजेक्टर फायर के साथ। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।